स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल डॉक्टर आयुर्वेदा प्लस में। और इस कामना के साथ हम आगे बढ़ते हैं कि आप सदा स्वस्थ रहें और मस्त रहें। तो जैसा कि आजकल सर्दियों का मौसम चल रहा है और ठंड बहुत ही ज़्यादा हो रही है, लेकिन कुछ कुछ ऐसे लोग होते हैं जिन्हें इस मौसम में काफ़ी ज़्यादा ठंड लगती है और बार बार उन्हें कोल्ड एंड कफ जैसी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। कुछ लोगों को कुछ बीमारियों के कारण भी काफ़ी ठंड लगती है, जैसे कि हाइपरथायराइडिज्म या फिर अनीमिया। अनीमिया भी एक बड़ा कारण है अत्यधिक ठंड लगने का। इसके अलावा बहुत सारे फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से आपको अत्यधिक ठंड लग सकती है। तो आइए देखते हैं कि आयुर्वेद में कौन कौन सी औषधियाँ हैं जिन्हें लेने से जो कोल्ड और कफ है वो उसकी समस्या दूर हो जाती है और आपको ठंड भी कम लगती है। तो जो सबसे पहला हमारा औषधि है वो है शिलाजीत। आप इसको लिक्विड के फॉर्म में दूध के साथ इस्तेमाल कर सकते हैं, या आप शिलाजीत रसायन वाटिका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दोनों ही काफ़ी बेनिफिशियल है जिन लोगों को एक्सेस ठंड लगती है उनके लिए। अब शिलाजीत के बाद नेक्स्ट जो हमारा औषधि है वो है गिलोय। गिलोय भी आयुर्वेद में त्रिदोष शामक कहा गया है और ये सर्दियों के मौसम में बहुत ही उत्तम रसायन है और कोल्ड कफ साइनस सबसे बचाता है। तो आपको गिलोय का काढ़ा बनाकर प्रतिदिन सुबह और शाम सेवन करना है। इससे भी आप सर्दियों से बच सकते हैं। आप सर्दियों में च्यवनप्राश का भी सेवन कर सकते हैं, जिसकी इम्यूनिटी काफ़ी वीक होती है, जिसे बार बार कोल्ड एंड कफ होता रहता है, उसे सर्दियों में च्यवनप्राश का सेवन अवश्य करना चाहिए। इसके अलावा आप सर्दियों में अभ्यंग करा सकते हैं। ये भी काफ़ी अच्छा होता है। ये बॉडी को अंदर से नरिश करता है और इम्यून सिस्टम को और स्ट्रॉन्ग करता है। अब अगर आपको सर्दियों में बार बार जुखाम नज़ला हो जा रहा है, तो आज हम आपको बताएंगे एक औषधीय आयुर्वेदिक लड्डू के बारे में, जिसको खा के आपका जुखाम जो है 1-2 दिन में ही समाप्त हो जाएगा। और इसको बनाने के लिए आपको चाहिए होगा गुड़ और अजवाइन। तो अजवाइन का ही लड्डू आपको खाना है जुखाम में। ये काफ़ी कारगर होता है, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि आपको इसका सेवन रात में करना है सोने से पहले, और आपको इसको मुंह में रख के ही सो जाना है। सुबह तक आपको फ़र्क महसूस होगा कि आपका जुखाम बहुत हद तक ठीक हो चुका है। तो मैं आशा करती हूँ कि आपको ये सारे औषधि और ये सारे नुस्खे पसंद आए होंगे। Thanks for watching my video. Please like, share and subscribe.